जाया। कैसा लग रहा है जयपुर आकर आपको? जयपुर ठीक है, ना कुछ खास नहीं है लेकिन तो भी हम अभी आए हैं, हमको अभी तक घुमाया नहीं है। जितना घुमाया इसमें से विशेष कुछ खास है। बाद में पता चलेगा। बोलो पौड़ा कुछ आप ऐसे क्या कर रहे हो? थोड़ा तुम भी कुछ बोलो। आपको कुछ लगा ऐसे? खाना हमारा भी कुछ और बोला नंबर नहीं